फिल्म आज खत्म हो गई है, मैं पूछ रहा हूं इसका मतलब क्या है। वो किस्सा यूं है कि लव जो है ना, उसके पीछे लव चिपक जाता है। आदमी जो है वो हमेशा, आदमी और औरत, वो हमेशा झूठ बोलता है कि लव शव कुछ नहीं है, लेकिन अल्टीमेटली लव जो है ना वो चिपक जाता है। तो ये कमिटमेंट की बात होती है, कभी पता नहीं होता कि कब ये आ जाए, ये जो लगाए ना लगे वाली बात जो है ना, बुझाए ना बुझाए वाली बात है। तो बुझाए तो ठीक है, वो सब ठीक है, लेकिन चिपट रहे लेकिन बहुत मजा आया, मैं तो कह सकता हूँ मजा आया आसिफ के साथ। शायद उसको उससे पूछने कि उनके साथ क्या हुआ। आई एम वेरी वेरी ग्रेटफुल कि उन्होंने मुझे रखा इसमें, और पेशेंस जबरदस्त किस्म का पेशेंस वो भी था। देयर वाज अ पीरियड व्हेन आई थॉट आई माइट नॉट बी एबल टू बी स्टैंडिंग हियर इन फ्रंट ऑफ यू, बट मुझे ये परे हट नहीं कर सके। सो हियर आई एम एंड थैंक यू आसिम, एंड थैंक यू द होल कास्ट एक्चुअली। Watching them in the balcony just now, I wanted to do a Romeo and Juliet scene. So, yeah. Yes, so I would actually call Sheheryar Munawwar, because he would like to have the honors. He's not only the executive producer, but the hero, a real hero. So, over to Sheheryar, guys. Wow, those are big shoes, huh? Right after him. And Imran Saab. Thank you everyone for being here. So we're going to quickly get into this. It's been a very long journey, and the list is long and distinguished. MashaAllah se jab bhi Aasim aur Imran Saab is tarah ke project mein involved honge, to they managed to get all the jewels from the industry, and we have them amongst us today. I'd like to start off, calling people on stage, and wahan se shuru karenge. Sabse pehle main apni ek bahut pyari dost, hum sab ki bahut pyari dost ko bulana chahunga, jisne ek बहुत स्पेशल अपीयरेंस की है हमारी फिल्म में। इनको कोई भी इंट्रोडक्शन दूं तो कम होगा, सिर्फ नाम ही काफी है। माहिरा खान, प्लीज आए। इसके बाद टू फॉलो अप अ नेम लाइक दैट, आई नीड अनदर नेम, सो आई गेट यू नदीम बेग साहब। वी आर लकी इनफ टू हैव नदीम बेग साहब विद अस। इज ही हियर टुडे? ऑल्सो नदीम बेग साहब इज नॉट हियर, बट वी आर लकी इनफ टू हैव हिम इन आवर फिल्म। From there on, I'll move on to Yusuf Qureshi, who's also with us. Yusuf bhai, can you join us on stage? And then Priya herself. And then the rest of the cast, jin saron ka moment ho chuka hai, please aap aa jaye. Aur limelight nahi lenge hum. Please grab yourselves seats. कुछ और नाम है जो मैं लेना चाहता हूँ, जिन्होंने बहुत मेहनत की है हम सारों ने मिलकर इस फिल्म को बनाने के लिए, और बहुत ज़रूरी है मेरे लिए कि मैं ये नाम लूँ, क्योंकि इनके बगैर ये फिल्म नहीं बन सकती थी। सबसे पहले मैं बुलाना चाहूँगा हिना को, हिना फारूकी, अगर यहाँ पे है प्लीज़ हिना ऊपर आ जाए। मेरी प्रोडक्शन डिज़ाइनर है, हमारी प्रोडक्शन डिज़ाइनर है, ये जो आप इतनी खूबसूरती सारी देख रहे हैं इन स्टार्स के अलावा, ये हिना की रिस्पॉन्सिबिलिटी रही है। हिना प्लीज़। मूविंग ऑन, आई लाइक टू कॉल आरिज ऑन स्टेज। Arish, please join us. Arish is the wedding planner to go to, and he's responsible for the vision behind all the wedding planning that we've done in the film. I'll move on to Saqib, who's our art director. Saqib, are you here? Can you please come up? I'd like to call Omar Saeed on stage. Omar Saeed, we've been lucky enough to have Omar Saeed with us. He is responsible for all the Eastern outfits that we've worn. Omar, can you please come on stage? He's smoking. Okay, that's continuity there. So moving on, I'll call Ismail Fareed on stage. The sare ladkon ke western outlets hai, wo Ismail ne kiya hai. Ismail, please agar aap yahan pe to stage pe aa jaye. I'd like to call Azha on stage, who's responsible for the music, the brilliant music. Jiski lyrics sari ye main batana chahunga ki hamare sare gaanon ki lyrics Aasim Reza saab ne khud likhi hai. So when we get to the releasing the songs, you guys will get to know ke direction ke alawa inke andar thi, kyunki woman jahan bhi inhone kiya tha. Moving on, next up bulana chahunga, I don't think Salman bhai is with us, but Salman Razak, hamare DP Pakistan ka bahut bada naam, the go to person in Pakistan agar aapko celebrity ki teachi karwani hai,
इस पॉइंट पे मैं सरकार को भी मेंशन करना चाहूंगा, हमारे बहुत करीबी दोस्त टर्की से जो हमारे साथ दोस्त प्रेस पे रहे थे, दीदी थे हमारे, अनफॉर्चुनेटली ही इज नॉट वेल सो ही इज नॉट विद अस, बट आई लाइक टू अप्रिशिएट हिज वर्क इज वेल. आई विल मूव ऑन टू अदनान. हम सारों को खूबसूरत दिखाने के पीछे I'll move on to my production team, Shehban, Rehan and Faisal. Thank you very much. Without you guys, nothing would have been possible. They put in sleepless nights to make all of this happen. हमने पांच different stations में shoot किया है, पांच different cities में shoot किया है, और इस सारे की coordination आप लोगों को नहीं पता कितना बड़ा night में रही है, और इन तीनों के बगैर ये possible नहीं होता. I'd like to call Nawaz bhai from LCG on stage. हमारे सारे इक्विपमेंट उन्होंने प्रोवाइड किया, सिर्फ इक्विपमेंट प्रोवाइड नहीं किया, उन्होंने हमें हिम्मत भी दी है, और आई थिंक ये आसम के छठे एडी भी बने के खड़े हो रहे हैं. आई आल्सो लाइक टू कॉल फ्रेशले फ्रॉम टॉकिंग पॉइंट ऑन डिपार्टमेंट रिप्रेजेंट टॉकिंग पॉइंट. ये पीआर इवेंट आप देखते हैं, दिस इज ऑल फ्रेशले इज डूइंग, एंड प्रिया ऑब्वियसली हु इज आल्सो विद अस. आई आल्सो लाइक टू थैंक the spots that we've had on Nabeel, Adil, Harry, Anil, Khurram, Sherry, Aqib. Hum sare ek piece mein nahi hote agar wo nahi hote. They've really made this film happen. If I'm missing someone, yes. So for all the yes, okay. So for all the brilliant dancers, jiski celebration aaj hum kar rahe hain jis dance ki, jo ki ankarib aapko pata chalega. और क्या तो नचाया है, ये वो शख्स है जो हर किसी को नचा सकते हैं. तो प्लीज निगा जी आए आज प्रेस को भी नचाए. आई वुड लाइक टू थैंक द एडी टीम एज वेल. वी वर लकी इनफ टू हैव सम ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट एडीज इन द फील्ड विद अस हु हैव मेड दिस हैपन. दिस मैमथ ऑफ अ प्रोडक्शन इज ओनली बीन पॉसिबल बिकॉज़ ऑफ यू गाइस. शहजाद, शान, आरिफ, सलमान, you guys can all come up and find yourself seats. Very importantly, जो आप लोगों ने खूबसूरत तस्वीरें देखी है हमारे पेज पे परे हट लव के, उसके अलावा आज आप लोगों के लिए एक छोटा सरप्राइज भी है. उस सब के पीछे एक नाम है, वो है कुकी जी. कुकी मैं आपको असली नाम बताऊं, कुकी प्लीज जॉइन अस ऑन स्टेज. थैंक यू सो मच. सबसे इम्पोर्टेंटली, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मेरे वालिद साहब मुनव्वर. ये है तो मैं हूँ असल में भी, वाले के भी. थैंक यू सो मच आसिम. और मेरी एक जिद रही है कि हमने जब फिल्म की थी दूसरी फिल्म की, उनको हमने विजिट किया, हमेशा अपने साथ लेके आया है, तो इसमें वेरी काइंड अपने काम के स्केड्यूल से टाइम निकाल के हमारे लिए. अब मैं बहुत बोल चुका हूँ, आप लोग बोर भी हो चुके होंगे, सो आई एम गोना गेट बैक टू माय सीट. ओह, नायला, कैन आई गेट नायला ऑन स्टेज? नायला, आर यू हियर? Okay, so then I'd like to appreciate. We're missing a few people. Hira Del Fazil is not here. Yeah. So we have a few people. Sonia Jahan is not here. Yes. Okay, Hani. I'm missing Hani right now. She's not here, but I'd like to tell everyone ki hamare sare jo aap haseen outfits dekhenge is film mein, Hani is responsible for it. Aur hum saron ke bittersweet point hai because she's going to be leaving us. She's getting married in a few days. So I'm wishing her a lot of luck. And we're missing you, but we'll get on with it. Am I missing out any names, guys? Yes. Help me. Fuad Khan. What? Oh, that's a name you can never miss. Any other name? Is if Daniel's with us, please. Daniel, can you join us on stage? Naren. Come on, Naren. Jabbar, aajo. Yes. Thank you, Danny. Nasir is with us today. Nasir is with us as well. I started with that. I'm so sorry. It all started with these two, and then there's a third gentleman who is also related to Brasa, who is Nasir's brother. Nasir Aslam, can we please have him on stage? He's worked very closely with all of us on this.
manager as well. Can you please have Nasir Hassan join us? Any other names, guys? Please tell me. But there's a long list of cameos, which is Asim's trademark. But we'll keep the surprise for you guys. I think I should go quiet now and join you guys. Yes. Thank you so much, everyone. Thank you, so, if there are any questions, if anybody wants to ask questions, please do so, and I'll come to you with the mic. Any questions, anybody? कोई सवाल नहीं है बड़ी तस्वीर चाहिए आपको बस एक हाँ जी पूछे आप ये लें अलैकुम आसिम भाई माशाल्लाह एक स्टार स्टडेड कास्ट एंड फोर्थ ट्रीटमेंट एज शेहरियार जस्ट मेंशन आपको सबसे ज्यादा मुश्किल काम किसके साथ करने में लगा आई एम श्योर कि किसी ने भी नहीं दिया होगा मुश्किल काम करने का टाइम बट किसी ने तो एक्चुअली मैं आपको बताऊं बाकी सब पे मेरा हंटर चलता है सिर्फ एक इंसान है यहाँ जिसका हंटर मुझ पे चलता है वो मेरे बराबर बैठे हैं और अभी भी चल रहा है हंटर सो दैट्स ऑल आई कैन से राइट नाउ थैंक यू Anybody else? Yes. मैं सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि तमाम फीफा इन ट्रबल के बाद एक राय फीफा इन ट्रबल ऐसी मूवी थी जो जो है अगर हम कहेंगे वो ईद के बजाय रिलीज हुई तो क्या ऐसा पॉसिबल नहीं था कि ये फिल्म ईद ट्रीट के बजाय किसी और सीजन में या किसी और डेट्स के ऊपर रिलीज होती डायरेक्टर से भी और आप ओके सो नो दैट्स वेरी ट्रू दीपा ईद पे नहीं आई बहुत अच्छी बात थी I would like to take the liberty of reminding you कि होमन जहाँ जो हमारी पहली फीचर फिल्म थी वो भी इस पर नहीं आई थी वो भी हमने पहली जनवरी को रिलीज़ की थी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं ये ज़रूरी नहीं है कि हर फिल्म सिर्फ ईद पर रिलीज़ हो लेकिन हर फिल्म की नौयत होती है और उसके मिजाज को देखते हुए आपको उसकी रिलीज़ डेट डिज़ाइन करनी होती है ये फिल्म जो हम जानते हैं और आप बहुत जल्द इंशाल्लाह जानेंगी जिस नौयत की है और उसका जिस तरह का कंटेंट है उसके लिए बेस्ट सूटेबल टाइम ईद का टाइम है ऑल आई कैन से इज इफ यू कैन सी दिस सेट यहाँ मैं ये भी मेंशन करना चाहूँगा कि ये जो आज आप जिस जगह बैठे हैं यहाँ कुछ ग्लॉस नज़र आ रहा है आपको और अगर आप लेफ्ट राइट और पीछे देखेंगे तो बहुत सारी मट्टी गारा पत्थर तार और कुछ कचरा भी नज़र आ रहा होगा आइडिया ये था कि आप सबको यहाँ बुला के एक्सपीरियंस दिया जाए कि जो सब कुछ ग्लॉस स्क्रीन पे दिखता है वो सिर्फ एक साइड होती है और बाकी तीन साइडें जिसमें हम दिन रात गुजारते हैं बहुत पेनफुल होती हैं सो ये तीन साइडें लेके जब हम चलते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि उस प्रोडक्ट को सही जगह और सही मकाम पर पहुँचाया जा सके और इसी हिसाब से उसकी रिलीज डेट भी डिज़ाइन की जाती है कि वो कब सबसे ज़्यादा सेलिब्रेट होगी तो जिस नौयत की या जिस नेचर की या जिस जॉनरा की फिल्म है इसके लिए बहुत ज़रूरी था कि ये ईद जैसे ही त्यौहार भी क्योंकि हमारे यहाँ ईद ही एक त्यौहार है जो इस तरह के फिल्मों को सेलिब्रेट करने का त्यौहार हमारे पास है तो हमने इसलिए ये डिसाइड किया इमरान यू वाज़ वांटिंग टू से समथिंग ओके सो दैट्स द आंसर आई कैन गिव एनी मोर क्वेश्चंस There cannot be anything else but coming of age of as a reality and like they say art imitates life. So, coming of age तो जिस तरह मैंने कहा ये भी है लेकिन if you ask me कि मैंने क्या सीखा मैंने ये सीखा कि दिल से पहली फिल्म बन सकती है लेकिन दिल और दिमाग से दूसरी फिल्म बननी है सो जो ऑडियंस की राय मुझे मिल रही थी मैंने उसको भी मद्देनजर रखना चाहा मैं खुशकिस्मत था कि इस दफ़ा इमरान मेरे साथ थे जो जिसे कहते हैं ना जहां दीदा आदमी है
और उन्होंने मुझे कुछ चपत लगाए, कुछ प्यार से समझाया कि ये ऐसे करना है और वो वैसे करना है। तो हमने ये मिलजुल के कुछ ऐसा किया कि हमारे दिल की बात भी हो लेकिन कुछ आपके दिल तक भी पहुँचे। आई एम नॉट सेइंग कि आपके दिल तक वो मंजा नहीं पहुँची थी, आई होप नॉट, बट व्हाट आई एम सेइंग इज कि दिस इज़ गोइंग टू बी अ वेंचर विच इज़ इफ आई मे कॉल इट क्या कहना चाहिए, एंटरटेनमेंट का कंटेंट शायद और भी ज़्यादा होगा इफ़ आई मे कॉल इट। इसकी तीन चार लेयर्स हैं जी। सो जो रोमांस है, जो मजाक है जिसको हम कॉमेडी कहते हैं या लाइट कॉमेडी कहते हैं, वो तमाम चीज़ें उनका गूदा शायद इसमें ज़्यादा शामिल है। देयर इज़ अ लॉट मोर इन टर्म्स ऑफ सिनेमैटिक एक्सपीरियंस इफ आई यू वांट टू कॉल इट, दैट यू विल प्रॉब्ली सी इन दिस फिल्म आल्सो, बिकॉज दिस टाइम माय प्रोड्यूसर गॉट अ लिटिल मोर वेल्दियर देन द लास्ट टाइम एंड ही गेव मी अ लॉट मोर टू स्पेंड देन द लास्ट टाइम, सो वी कुड एक्चुअली ब्रिंग अ लॉट मोर कमर्शियल मसाला टू यू एंड प्रॉब्ली दैट्स द ओनली डिफरेंस यू विल सी। अदरवाइज वही होगा जो पिछली दफ़ा था, कहानी रियल होगी, कैरेक्टर्स रियल होंगे, ज़रूरत से ज़्यादा लार्जर देन लाइफ, ऐसा जो आपने कभी ना देखा। और आपने ये कैसा होता है, ऐसे तो कभी नहीं होता, वो मेरी किसी फिल्म में नहीं हो सकता, इसमें भी नहीं होगा। दैट्स ऑल आई कैन से। आई हैव अनदर क्वेश्चन फ्रॉम माहिरा। आपसे सवाल है, पीपल हैव बीन वेटिंग टू सी यू एंड फवार टुगेदर फॉर 7 ईयर्स और 2019 में आपकी दो फिल्में आ रही हैं इकट्ठे। सो वन, वी नो यू आर द लीड पेयर, विल बी गेट टू सी यू एंड फवार टुगेदर इन परे हट लव एज वेल, या परे हट लव? आई थिंक दैट इफ आसिम हैज मी एंड फवार इन ए फिल्म, देन इट डिजर्व्स, it doesn't deserve cameos. because I've told him, I said, if you're taking Fawad, why don't you put me and him in a scene together? He doesn't even listen to me. He ignores me completely. He did that in Home and Jahan. He's done this now. He ignores me. So I don't know what he's planning to do, but I don't think he wants us like just passing by each other. He wants probably a 3-hour extravaganza with me and Fawad, I think, right? Am I giving too much away? Should I have said that I'm with Fawad in this? So is that the project that you're waiting for them after this? It's an action sequence. Yeah, it's an action sequence, basically. So, any more questions, guys? Initially, we heard that Mahira will be the lead in the film. Now we are listening that Mahira is just doing a cameo. Why? You're listening absolutely right. The thing is that... should I answer this? Going on first very soon, and at that time, I think we've spoken about this, Maya has spoken about this, I may not have spoken about this, Asim has. And at that time I couldn't do the long schedules and stuff like that. But honestly, firstly, Asim, jab bhi koi film karenge, wo meri apni film hai. Chahe usme main hoon, nahi hoon, jo bhi hai. I believe that. On the other hand, when I see the rushes of the film, till you are part of the film, वो आपकी नहीं होगी। वो role आप जो भी कर लें, इतने सारे खूबसूरत role हैं जो किसी और के लिखे हुए होते थे और कोई और करता था। आप imagine ही नहीं कर सकते कि बच्चन जय नहीं है या फिर धर्मेंद्र वीरू नहीं है या फिर करीना कपूर जब भी नेट की लड़की नहीं है, right? तो उसी तरह I don't think there is anybody who could have done a better job than Maya. She is, and I saw the rushes, and I think that it's perfect. This is how it was meant to be. For me, I look at it. हाँ मुझे ये बहुत बुरा लगता है कि वो अच्छा नहीं लगता, लेकिन they look so nice together that it feels like it's a perfect, perfect pair. Yeah. Asim, would you like to say something on it? Hello. अच्छा नहीं जी, आई थिंक माहिरा समेट आप, माहिरा ने आपको तमाम वजूहत बताई
माहिरा की दो फिल्में थी, एक जिसकी प्रमोशन शुरू होने वाली थी और दूसरी जिसकी शूटिंग शुरू होने वाली थी. फिल्में अनफॉर्चुनेटली इस वक्त हुई, अब उन्होंने कह दिया, अच्छा हुआ उन्होंने कह दिया. ये वो इतफाक ऐसा है कि वो एक अब शुरू हो रही है और दूसरी की प्रमोशन प्रॉब्ली इन टू मंथ्स टाइम होगी. तो फिल्में इसी तरह होती हैं कि हम सब प्लान कुछ करते हैं. हमने भी एक्चुअली जब ये फिल्म प्लान की थी, जब माहिरा इसका हिस्सा थी, ये फिल्म आज ख़त्म नहीं होनी थी. ये फिल्म आज से तकरीबन शायद 6 माह पहले ख़त्म हो जानी थी, बट सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त हम दोबारा से कोशिशें कर रहे हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मद्देनज़र रखना पड़ता है. आप ऐसे ही एम्बिशियस होके नहीं निकल सकते, और अगर होते हैं तो फिर वो चीज़ ऐसी नहीं होती जो आप तक इस काबिल होकर पहुँचे कि आप कह सकें कि हाँ ये कुछ आपने सही किया. तो हम भी बहुत फूक कदम रखते हैं, उसी में फिर डेट्स क्लैश करते हैं. और दैट वॉज द ओनली रीज़न वाई इनिशियली द डिसीजन वॉज टेकन. आई वॉज लकी टू नॉट हैव माहिरा ऑन माई साइड टू अंडरस्टैंड माई इशू एज मच एज आई वॉज अंडरस्टैंडिंग हर इशू. बट आई वॉज ऑल्सो लकी टू हैव माया ऑन माई साइड टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन एंड वेरी वेरी यू नो ग्रेशियसली एंड हैप्पीली एक्सेप्ट दैट रोल. एंड लाइक माहिरा सेड, यू नो जब माहिरा थी तो वो कुछ और रोल था, अब माया है तो वो कुछ और रोल है, क्योंकि ऑटोमेटिकली उसको अडाप्ट किया जाता है एक्टर के हिसाब से. आई एम श्योर माहिरा होती तो वो उसको नेल करती, लेकिन अब इंशाल्लाह माया भी उसे नेल करेगी. Hello, we have a question for Sara Noora Paz. This is your first movie, right? How was your experience? And it was a brave move to accept that movie when you're not one of the, I mean, you are one of the main leads, but not the main lead. So that's one question for you. My next question is for Maya. Are we going to see something, a reflection of the Fine Trouble, or it's an entirely different character that we're gonna see Maya in this time? Hello, assalamualaikum. Thank you so much for being here, first of all. So I think हमारे मुल्क में बहुत कम फिल्में बन रही हैं अभी, compare किया जाए globally. तो जब आपको अब्बू फोन करें ना फिल्म करने के लिए, तो कर लेनी चाहिए. और आसिम अब्बू है, उसमें सपोर्ट हो या कैमियो हो या पीछे भी, मुझे स्पॉट पे भी गए थे तो मैं आ जाती हूँ, बिकॉज आई एम अ ह्यूज फैन ऑफ हिज वर्क. एंड आफ्टर जॉइनिंग द टीम, आई हैव टू से दैट दीज आर द बेस्ट, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ग्लैड दैट आई एम पार्ट ऑफ दिस वेंचर. वी आर ऑल्सो वेरी एक्साइटेड टू सी यू ऑन द बिग स्क्रीन. थैंक यू. सो आपने पूछा मुझसे कि दी फाइन ट्रबल से डिफरेंट, डेफिनेटली बहुत डिफरेंट है ये कैरेक्टर. जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ रही थी तो मुझे लगा कि अच्छा, मैं तो बड़ी खुश थी कि मैंने दीफा में बहुत कुछ कर लिया है, अब तो बहुत आसान होगा मेरे लिए सब कुछ करना. लेकिन स्क्रिप्ट पढ़ने के बाद और इनकी डांट खाने के बाद, इनका प्यार सुनने उसके बाद, मुझे लगा कि चलो अब करते हैं काम. कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको देखने में आसान लगती हैं, जो आपको लगता है कि आसान है, लेकिन ये बिल्कुल आसान कैरेक्टर नहीं था. इसमें बहुत सी वेरिएशंस हैं. इसमें लड़की बहुत स्ट्रांग है, लेकिन वो दीफा वाली आनिया से डिफरेंटली स्ट्रांग है. तो जो चीज़ें मैंने वहाँ पर नहीं की थी, उन्होंने डांट के, प्यार से, गुस्से में सब निकलवाई मुझसे. एक चीज़ जो पहले दिल से मुझे कहते थे कि तुम्हारे अंदर का ये जो लड़का है ना, इसको मार दो, ये अदा लेकर आओ. तो कल हम सुबह में हम लोग कर रहे थे गाना, तो मुझे उन्होंने बुलाया और कहा कि आज सुबह में, अब मैं उसी में जोन में हूँ ना, हमारे दिन रात एक हुए हैं. तो उन्होंने कहा कि अच्छा माया, ये तुम्हारा अदा चाहिए, ऐसे करना. मैंने जाने से पहले इसी जगह पर आने से पहले से कहा कि आई लव यू आज़िम, क्योंकि जो मैं वो करने वाली हूँ उसके बाद आप मुझे डिसऑन करेंगे, तो मैं उससे पहले ही आपको कह दूँ कि आई लव यू. और यकीन आप मुझे बहुत डिफरेंट ही देखने वाले से. थैंक यू. आई हैव अ क्वेश्चन फॉर शेहरयार. Why don't you ask first? So, when I'm going to become a producer... But look at him. He produces a film and he gets all these
Flowers around him. Huh? Okay, no, I'm joking. I just thought, let's go a little off serious. But yeah, so. Only I can do this. Yeah, go on. Who was asking a question? Yeah. So Sheheryar, in this movie, what is one thing that we are going to see different from all the characters that you have done so far? You're going to see a lot of me in this. I think this is the first role that, well, yeah, Mahira says you see a lot more chest. Asim says a lot more mustache. So there's a lot more of everything, but most importantly, अभी तक जो सारे roles किए थे उसमें as an actor आपको 3 महीने से आप वो character बनना शुरू कर देते हो, आप वही रहना शुरू करते हो, वही खाते हो, पीते हो, बोलते हो. इसमें आसिम ने मुझे पहले दिन बोला ज़्यादा सोचना नहीं, तुम हो. अच्छा, मैंने कहा ओके, ये तो और भी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि as an actor आपको डर लगता है अपने आप को दिखाते हुए स्क्रीन पर. आप कुछ भी दिखा सकते हो, अपने आप को नहीं दिखा सकते, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा सच्चाई थी और डर लग रहा था, बट तो वो आपको नजर आएगा जो मैंने कभी किसी कैरेक्टर में मैं नहीं कर पाया. हिम्मत की है थोड़ी सी कुछ दिखाने की. अभी बचा के रखा है आसम, और भी फिल्में करनी है. क्योंकि मुझे इसका जवाब पता है. मैं पूछना चाहता हूँ, भट्ट साहब, ये रोल जो आपने किया है, किधर है भट्ट साहब? भट्ट साहब, मैं आपसे ही पूछना चाहता हूँ कि आपने माशाल्लाह इतने सारी रोल्स किया, ये रोल कैसे अलग है? ये रोल असल में एग रोल है. नहीं, दरअसल हकीकत ये है कि बहुत लोग ये जानते नहीं हैं, मैंने अपने ज़िंदगी का पहला कमर्शियल आसिम साहब के साथ किया था, और ये उनको भी नहीं याद था, बाय द वे. मुझे उनको रिमाइंड करवाना पड़ा, और मैं हमेशा इनको कहता था अवार्ड्स में, इनको मैं ठंडी ठंडी जूते लगा रहा होता था कि मुझे भी कास्ट कर ले. तो एक दिन वो फ़ोन आया, तो मैंने कहा शायद ये मेरे से बात करने या नंबर मांग रही. लेकिन वो मेरे लिए फ़ोन था. तो जैसे नूर ने कहा, ज़ारा ने कहा, बड़ी अच्छी बात कि जब अबू कॉल करते हैं तो आप आगे से हाँ ही कहते हैं. मेरे लिए बहुत फ़ख्र की बात थी कि उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं एक स्क्रिप्ट में इनपुट दूँ, और इमरान साहब की स्क्रिप्ट थी और बहुत खूबसूरत लिखी गई है. सबसे खूबसूरत बात होती है, एक अदाकार के लिए बड़ा ज़रूरी होता है कि वो अदाकारी तब अच्छी कर सकता है जब उसके इर्द गिर्द लोग उस कैलिबर के हैं या उससे बेहतर हैं, और अल्लाह ने मुझे हमेशा ऐसे लोगों के साथ काम करवाया जो मेरे से बेहतर होते हैं. तो मेरे लिए बड़ी फ़ख्र की बात थी कि मैं ज़ारा के साथ मैंने पेयरिंग की, और शेहरियार साहब और माया, और इतने सालों के बाद मैं और मायरा ऑलमोस्ट एक टाइम पे इंडस्ट्री में आए हैं, और इतने सालों के बाद मेरा और इसका एक सीन इकट्ठे हुआ, तो वो एक बड़ा मजेदार सीन था. एक और आपने फ्रेम शेयर किया है इस फिल्म में, जो आपने मुझे कल रात को बताया था. मैंने और सोनिया ने, जो मेरी कजन है, हम लोग ने जिंदगी में पहली दफा एक फ्रेम में आए, और वो आसिफ साहब की वजह से आए. So that's also different. And plus on top of that, I believe ke right down from the music jo ke in Hazrat ne banaya hai, to the dance jo ke Nigga saab, to the makeup, ye jo hamare log piche baithe hue hain na, ye actual heroes hain, ye hame banate hain jo hum hain. So ye sab yahan maujood hain us shakhs ki wajah se, उस शख्स की ब्रिलियंस और उसके प्यार की वजह से. और आई थिंक इट्स गोना बी अ वंडरफुल फिल्म, और पूरी फैमिली एंजॉय करेगी इसको, एंड इट्स गोना बी वन ऑफ द बिगेस्ट एंटरटेनर्स ऑफ 2019. हम बहुत बात करते हैं, हम सब ने बहुत दफ़ा बात की है, मैंने मुझसे लोगों ने बहुत सवाल किया है कि
जी पाकिस्तानी फिल्म को सपोर्ट करना चाहिए. आई जस्ट वॉन्ट टेल यू फॉर द फर्स्ट टाइम मुझे समझ आया कि फिल्म को सपोर्ट, पाकिस्तानी फिल्म को कैसे सपोर्ट किया जाता है, क्योंकि उसका मतलब ये नहीं कि आप मीडियोक्रिटी चेरिश करने निकल जाएं, बुरी चीज़ को अच्छा कहें, कभी ना कहें. लेकिन आज ये टीम जो यहाँ बैठी है, फ्रॉम माहिरा टू उमर सईद टू इमरान असलम टू ऑल दीज पीपल, जिनके नाम लूँगा तो फिर आधा घंटा लगेगा, ये तमाम लोग अगर यहाँ हैं और उन्होंने अपनी छोटी छोटी, मैंने उनसे उनके हिसाब से उनके तक के हिसाब से बहुत छोटे काम रिक्वेस्ट किए थे करने को, लेकिन अगर वो खड़े हुए उन्होंने कहा हाँ हम करेंगे, तो दिस इज़ व्हाट यू कॉल सपोर्टिंग पाकिस्तानी सिनेमा. Together, everybody, heart love.